जब आपकी वीडियो भेजी थी तो मेरे कई दोस्तों ने यही कहा कि अरे न्यूज़ वाले बढ़ा चढ़ा के दिखाते हैं, तो हमने सोचा कि चलो खुद जाके देख लेते हैं। जब यहाँ पर आए तो सच बताए इतना नहीं सोचा था कि इतनी बुरी स्थिति है कि लोग मतलब ऐसे इतने ही छोटे कमरे में 5 लोग रह रहे हैं तिरपाल बिछा के। जब बारिश आती होगी, उनका ये भी कहना है कि सांप बिच्छू का भी डर रहता है, सांप आ जाता है, बिच्छू आ जाता है। तो मतलब लोग कहते हैं कि बिहारियों के पास सिविक सेंस नहीं। अरे 2 टाइम का खाना तो मिल नहीं रहा है, सिविक सेंस कब सीखेंगे, कहाँ सीखेंगे सर।